गाइस वेलकम टू बैक माय यूट्यूब चैनल। तो आज जाने वाले हैं पाकवा नदी। और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पे फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। और वहाँ का सीन देखते हैं गाइस कैसा होता है। और ये रहा सुनील भाग रहा है इधर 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 देख सकते। इस राह पे तुम चल रहे हो बेटा, एक दिन बुरी तरह फंसोगे। पहुँचने वाले पाकवा पे बहुत सुंदर ही वाटरफॉल है। अच्छा देख सकते हैं आज का व्यू कैसा है, ये देखिए, ये देख सकते हैं। ये क्या हो गया? ये क्या तो ये देख सकते हैं गाइस, यहाँ पे बालू भी जमा हो गया है और इधर से लेक रहा है बालू। ये देख सकते हैं गाड़ी यहाँ पे फंस चुका है। Oh my